ठंड बहुत बढ़ गई है और इस तरीके से गरमा-गरम अगर ड्राई फ्रूट्स की खीर मिल जाए, आहा! मज़ा आ जाए। आप इसे गरमा-गरम भी खा सकते हैं या फिर थोड़ी-सी ठंडी करके भी खा सकते हैं। ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो मैंने दूध को बॉयल कर लिया और सभी ड्राई फ्रूट्स डाल दी हूँ, जैसे कि सूखे हुए खजूर, मखाने, बड़े बादाम, अखरोट, किशमिश और कुछ मसाले भी ऐड करी हूँ, जैसे कि तेजपत्ता, दालचीनी, लौंग, इलायची। ये है खजूर के गुड़, जो वेस्ट बंगाल में बहुत फ़ेमस है। इसकी मिठाई भी बनती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। सौंधापन सा आता है खीर में, बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसे इस तरीके से बना के खाइए ठंड में और बहुत ही हेल्दी रहिएगा। और ये जो है बनकर रेडी है। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करिए और शेयर करिए।